कार दोस्तों, आज फिर एक स्विफ्ट का गाड़ी का प्रॉब्लम लेके सामने आया। गाड़ी में प्रॉब्लम है, गाड़ी का चेक लाइट आ रहा है। ठीक है, गाड़ी अभी मेरे पास आया है। गाड़ी में कुछ दिक्कत है, गाड़ी में पुलिंग में दिक्कत है, गाड़ी में बार बार चेक लाइट आ रहा है। देखते हैं क्या दिक्कत है। मैं चाबी को इग्निशन ऑफ करके फिर रिसेट चाबी को ऑन किया, इग्निशन ऑन किया तो स्टार्ट करते हैं तो सारा सिग्नल बुझ गया। ठीक है, बेल्ट सिग्नल है, हैंड ब्रेक है, फ्यूल लोड सिग्नल है, और दूसरा बात आपको मेन फोकस करने वाला चीज़ क्या है, इसका इंजन चेक लाइट। ठीक है, इस इंजन चेक लाइट क्यों आ रहा है और गाड़ी में कूलिंग का दिक्कत आ रहा है, तो मैं हो सके कि बड़े खर्चों से बच जाए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है, इसमें डाइजोन का जो मेरा जो सॉफ्टवेयर हार्डवेयर जो कनेक्ट कर दिया, मैं सॉफ्टवेयर कनेक्ट करके देखूँगा। चलिए दोस्तों, मैं अपना सॉफ्टवेयर पे आ चुका हूँ। ठीक है, देखिए मेरे पास ये डाइजोन का सॉफ्टवेयर है। ठीक है, हम आपको दिखाते हैं क्या दिक्कत है। चलिए, मैं अपना डाइजोन का सॉफ्टवेयर पे आ चुका है। अब गाड़ी में मेरा डाइजोन जो सॉफ्टवेयर है ये मैंने कनेक्ट कर चुका है, मेरा हार्डवेयर भी कनेक्ट है। चलिए हम सुजुकी पर जाके देखते हैं। ठीक है, तो सुजुकी का सॉफ्टवेयर है, देख पाते हैं ये सारा सिस्टम रीड कर लेंगे। आप देख सकते हैं रीड कार कंप्यूटर इंफॉर्मेशन, रीड कार फॉल्ट इंफॉर्मेशन, क्लियर कार फॉल्ट इंफॉर्मेशन, रीड कार सारा माने ईसीएम सेटिंग, रीसेट ऑयल प्रेशर लाइट, बहुत सारा काम कर सकते हैं इसे। ठीक है, चलिए हम ओके बटन प्रेस किए। चलिए हम लोग इसमें ऑटोमेटिक सिलेक्शन कर लेते हैं, सर्च कर लेते हैं। तो हम लोग चले इंडियन पे चला जाते हैं। ठीक है, हमारा इंडियन कल से इन्होंने मेरा जो सॉफ्टवेयर ने इसका बिन आईडी सारा कुछ डिटेक्ट कर लिया है। एरिया इंडियन है, व्हीकल स्विफ्ट है। ठीक है, इसका बिन नंबर है लास्ट नंबर 41 3D। ठीक है, ओके कर लिया। तो अभी हमें ECM इंजन कंट्रोल मॉड्यूल पर मैंने क्लिक किया। ठीक है, तो इसको भी देखिए, ये सभी 80 में हम इसको सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, चलिए फिर सिस्टम इंफॉर्मेशन इसने निकाल दिया, एडिफिकेशन कर लीजिए। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो अभी हम लोग को रीड फॉल्ट कोड करना है, क्योंकि गाड़ी में क्या फॉल्ट कोड है। ठीक है, मैंने आपको दिखाया था गाड़ी में चेक लाइट आ रहा है, गाड़ी मिस फायर हो रहा है। चलिए हम लोग रीड फॉल्ट कोड लेते हैं। देखिए इसने अपना गाड़ी में क्या फॉल्ट है इसने डिटेक्ट कर लिया है। इसमें आ रहा है फॉल्ट कोड करंट में है P030। हम गाड़ी का इंजन कंपार्टमेंट में आ गए हैं, तो अभी इसको खोल लेते हैं। चलो भाई, इसको खोलो, इसको निकालो, इसको लूज करो। तो अभी इसको निकाल लेते हैं। ठीक है, इसका 10 नंबर का जो बोल्ट है उसे ढीला करना है, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। इसको उठाना है यहाँ से। ठीक है, लॉक निकल गए। तो 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर में मेरा प्रॉब्लम आ रहा है, दैट मीन्स मेरा ये कॉइल ख़राब हो चुका है। चलिए कॉइल नया लगाते हैं। तो मैंने इसका तो दोस्तों जो हमें मार्केट में मिल रहा है MGB का पैकेट में, एक्चुअली ये लोकल माल है, ये लोकल मेड है। ये MGB का पैकेट छाप करके हमें मार्केट में दिया जा रहा है। तो हमारा टेक्नीशियन भाई लोग थोड़ा सतर्क रहे कि हमें जो लेना है एकदम ये डीलर से ही लेना है। ठीक है, तो मुझे जहाँ तक मालूम है ये हमारा ओरिजिनल नहीं है, मेरा यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, इसलिए मुझे मजबूरन नहीं लगाना पड़ा। ठीक है, दिक्कत नहीं, इसमें सिंपल सा है। इसमें ये बैठ गया। तो इस कॉइल को भी हम सेट कर लेंगे। ठीक है, तो इसका 10 नंबर तो दिया। चेक लाइट चला चुका है। ठीक है, चल चुका है। अभी गाड़ी का कोई चेक लाइट नहीं है, देखते हैं फिर। तो दोस्तों जो इग्निशन कोयल ख़राब था उसे मैंने चेंज कर दिया। तो मैंने अपना फिर सॉफ्टवेयर में आया, देखते हैं कि कोई फॉल्ट कोड है या नहीं है। मेरा जो फॉल्ट कोड था
क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। ठीक है, चलिए हम देखते हैं। सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुका है, ऑटोमेटिक सर्च कर रहे हैं। ठीक है, तो ये ऑटोमेटिक लगा लेते हैं। इंडिया पर गए तो अपना ई सेम इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, ठीक है, तो 80, ठीक है, सीरीज रीड पोल को, ओके, नो डीटीसी। हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है।